तो गाइस अभी हमारे पास आ चुका है iPhone 13 Pro Max, जिसका बैक ग्लास आप देख सकते हो कितने बुरे तरीके से टूटा हुआ है। तो गाइस आज हम करने वाले हैं इसको रिपेयर, लेकिन उससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं आपको आपकी माँ का कसम नहीं देने वाला। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कैसे रिपेयर हो रहा है और रिपेयर हो जाने के बाद कैसा लगता है। तो गाइस आप देख सकते हो कि हमारा iPhone 13 Pro Max रिपेयर हो जाने के बाद कितना झक्कास दिख रहा है। एकदम ब्रांड न्यू स्मार्टफोन। भाई की मेहनत के लिए एक लाइक तो बनता है।